हेलो व्यूवर्स, आज हम आपको टीटी यानी 30 बोर पिस्टल, कोई भी मैगजीन वाला पिस्टल उसको चलाने की 4 टिप्स बताने जा रहे हैं। प्रोग्राम को गौर से ध्यान से देखिएगा और टिप्स को नोट कीजिएगा। कोई भी असलहा हो, कोई भी वेपन हो, आपको अच्छे तरीके से उसको इस्तेमाल करना आना चाहिए। अगर आपको अच्छे तरीके से उसका इस्तेमाल पता नहीं तो ये आपके अपने लिए और माशरे के दूसरे लोगों के लिए भी ख़तरनाक हो सकता है। हमने आपको सिखाया था पहली वीडियो के अंदर कि इसकी मैगज़ीन को किस तरीके से लोड किया जाता है। सबसे पहले आपने मैगज़ीन को लोड करना है, हमने सिखाया था आपको, एक मरतबा फिर बता देते हैं कि आपके पास हाथ में जब मैगज़ीन आ जाती है तो आपने बुलेट्स को इस तरीके से रख के थोड़ा सा प्रेस करना है नीचे की जानिब, तो लीवर नीचे चला जाएगा। फिर आपने अंगूठे की मदद से इसको पीछे धकेल देना है। व्यूअर्स, ध्यान से देखिए कि आपको पिस्टल चलाने का तरीका आना चाहिए और वो कैसे होता है। आपने एक मरतबा फिर बुलेट्स को नीचे रख के दबाया और पीछे धकेला तो आपकी बुलेट मैगजीन के अंदर चलेगी। अब बारी आती है इसको आपने हैंड ग्रिप के अंदर लोड करने की। मैंने आपको बताया था कि ये बटन आपने दबाना है। कभी भी आपने मैगजीन को ऐसे डाल के धक्का नहीं देना, धक्का देंगे तो आपकी मैगजीन और ये लॉक ख़राब हो सकता है। अब आप जब इस लॉक को दबाएंगे तो मैगजीन आराम से अंदर चली जाएगी। तो व्यूअर, आपका ये पहला स्टेप हो गया मुकम्मल। मैगजीन लोड की और इसके अंदर आपने हैंड ग्रिप के अंदर इसको डाल दिया। ये आपके हो गए 2 स्टेप। तीसरा स्टेप क्या है कि आपने इस हैमर को पीछे खींचना है। इससे आपकी मैगजीन भी आसान और अच्छे तरीके से वर्क करेगी और आपकी ये जो स्लाइड है ये आसानी से आपकी मूव हो सकती है, पीछे खींची जा सकती है। और एक चीज़ याद रखिए, आप जब भी असलहा चलाना शुरू करें या चलाने लगें, आपने मैगजीन इसके अंदर डाल दिया तो आपकी फिंगर यहाँ पे बाहर होनी चाहिए, यहाँ पे अंदर नहीं होनी चाहिए। क्योंकि जो ही आप स्लाइड खींच के छोड़ते हैं तो ये आपका ट्रिगर दब जाता है, जिससे बहुत बड़े नुकसान का अंदेशा है। आपको भी लग सकती है या सामने खड़े किसी इंसान को लग सकती है। फिंगर आपकी यहाँ पर होनी चाहिए। जब आप फिंगर यहाँ पे रखते हैं तो फायर होने का, अचानक फायर होने का ख़तरा टल जाता है। अब आपकी स्लाइड बिल्कुल रेडी है कि आप इसको खींच सकते हैं। जब आप इस स्लाइड को पीछे खींचते हैं तो बुलेट, ये देखिए, चैम्बर के अंदर जा रही है। अब आपका पिस्टल फायर के लिए बिल्कुल तैयार है और ख़तरनाक पोजीशन में जा चुका है। मैंने फिंगर यहाँ पे इसलिए रखी है कि अगर फिंगर यहाँ पर होगी तो किसी वक्त भी फायर हो सकता है। तो लीजिए व्यूअर्स, अब आपका पिस्टल ख़तरनाक पोजीशन में फायर के लिए तैयार है। आप इससे फायर कर सकते हैं, लेकिन हम फायर नहीं करेंगे, हम इसको खाली कर लेंगे क्योंकि हम आपके लिए एहतियाती तदाबीर का प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं। बटन को यहाँ से दबाएंगे, मैगजीन बाहर आ गई। फिर आपने स्लाइड को खींचना है और बुलेट आपकी बाहर आ गई और आपका पिस्टल हो गया बिल्कुल महफूज। अब आप इसके हैमर को दबा लीजिए, ट्रिगर को दबाएंगे तो हैमर रिलीज हो जाएगा। आपके सामने हमने छोटा सा प्रोग्राम पेश किया एहतियाती तदबीर का। जितने भी दोस्त हैं वीडियो को लाइक करें। मैं अपने तमाम व्यूवर्स से रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को लाइक करें। चैनल के ऊपर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कर दीजिए और नई मालूमाती वीडियो आने तक हमारा इंतज़ार कीजिए। हम बहुत जल्द आपके लिए एक नई मालूमाती वीडियो लेके हाजिर होने वाले हैं। तब तक दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।